ये 3D इल्यूजन बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है और इजी भी। इसमें बस आपको लाइन खींचना होता है, तो है ना इजी। इसलिए आप वीडियो को पूरा देखो। गाइस अगर आपको कोई अदर साउंड सुनाई दे रहा हो तो उसे इग्नोर करना। और गाइस मुझे आपसे कुछ कहना है, गाइस हमारा चैनल अभी काफी ज्यादा डाउन चल रहा है, तो प्लीज गाइस सपोर्ट करो। अगर गाइस आप एक लाइक करते हो तो हमारा चैनल काफी तेजी से ग्रो होगा, जो की मुझे बहुत खुशी होगा। इसलिए गाइस लाइक कर देना। मुझे अभी भी लाइक बहुत कम दिख रहे हैं, इसलिए गाइस अब आप लाइक कर दो। और गाइस आपको थैंक यू सो मच, क्योंकि गाइस मैंने हर वीडियो में बस आपसे लाइक मांगा है, लेकिन आप लोगों ने सब्सक्राइब भी कर लिया। थैंक यू सो मच। और गाइस आपको मैजिक दिखाता हूँ। अगर आपके मोबाइल में 8 बज के कुछ